तो हेलो गाइस, आज हम लोग बनाने वाले एक मिनी टेबल फैन गर्मी के लिए। वो टेबल फैन मतलब हम लोग ऐसे कहीं भी ले जा सकते हैं, ऐसे कर रख सकते हैं। पहले हम लोग इधर फेविक्विक से नहीं तो ग्लूगन से आप चिपका सकते हैं। हम लोग ग्लूगन से भी लगाएंगे। इधर भी थोड़ा फेविक्विक लगाएं ताकि आपको दिखा सके। इधर में एक ट्रिमर मोटर लगाए हैं जो इसका बहुत ज़्यादा स्पीड है, आरपीएम बहुत ज़्यादा है। हम लोग को लगेगा एक मोटर, एक पॉपुलर, एक चार्जिंग मॉड्यूल। आप एक भी लगा सकते हैं, हम लोग 2 बैटरी लगा रहे हैं। और आप जैसे भी, हाँ, एक स्विच, आप जैसे ही कर पे आप बॉडी बना सकते हैं। आपका मन जैसे भी बॉडी बनाए। और गाइस हम लोग को कुछ तार भी चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा सा ही चाहिए। हाँ, तो लेट ना करते हैं, जल्दी से चालू करते हैं। तो पहले हम लोग सब कुछ लगा देते हैं। इधर मैं सब कुछ सेटिंग बता देता हूँ कहाँ पर क्या लगेगा। इधर पे ये चार्जिंग मॉड्यूल लगेगा और इधर पे स्विच लगेगा, इधर ऐसा करके, और इधर पे 2 बैटरी लगेगा। गाइस ये बहुत छोटा वीडियो होने वाला है। गाइस पहले हम लोग चार्जिंग मॉड्यूल चिपका ले रहे हैं, ऐसे करके चिपकाना पड़ेगा। मैं इधर भी थोड़ा ढाल देता हूँ और इधर भी थोड़ा ढाल दूँगा। इसको मैं चिपका दूँगा ऐसे करके। गाइस आप ग्लूगन से भी चिपका सकते हो, ना फेविक्विक से चिपका रहे हैं ताकि देखने में सुंदर लगे। गाइस देखिए इधर हम लोग ग्लूगन से चिपकाए हैं। अच्छा से चिपकाना है ताकि आप जब कनेक्ट करेंगे, मतलब चार्जिंग पिन कनेक्ट करेंगे, तब ये हिले ना, नहीं तो टूट जाएगा। तो मैं अभी इधर भी स्विच ही लगा देता हूँ। स्विच का तो मैं तार लगा के रखा हूँ, कनेक्शन होकर रखा है स्विच का। पता नहीं स्विच थे सही कि नहीं, मेरे पास रखा हुआ था तो मैं लगा दे रहा हूँ। इसको लगा देते हैं ऐसे करके। इधर भी थोड़ा ढाल देता हूँ। हो गया। अब ये 2 बैटरी को हम लोग करेंगे पैरेलल कनेक्शन ताकि इसका वोल्टेज सेम रहे पर बैटरी का एम्पेयर और बैकअप बढ़ जाए, एमएच। और इसको ऐसे करके रखेंगे, प्लस को प्लस के साथ, माइनस को माइनस के साथ, नहीं तो चार्जिंग मॉड्यूल फंस जाएगा क्योंकि चार्जिंग मॉड्यूल सिर्फ 3 से 4 वोल्ट ले सकता है। उससे ज़्यादा देंगे तो ख़राब हो जाएगा चार्जिंग मॉड्यूल। आप इधर 3 भी बैटरी लगा सकते हैं, पर चार्जिंग मॉड्यूल उतना एम्पेयर ले नहीं सकता, तब बहुत ज़्यादा ही गर्म हो जाएगा। हाँ गाइस, थोड़ा फेविक्विक को संभाल के यूज़ करेगा। अगर हाथ पर लग गया तो हाथ चिपकने लगेगा, जैसे कि मेरा भी हाथ में लग गया, आप देख सकते हैं इधर पे लग चुका है। तो इस स्विच में कर लिया, ये अच्छा से लग भी गया। स्विच का कनेक्शन, इस सब का कनेक्शन तो बहुत इजी होता है, आपको तो पता ही है। तो इसका एक इधर लगेगा और एक इधर लग जाएगा। गाइस आपको मोटर का और बैटरी का प्लस माइनस देख के लगाना है, नहीं तो पीछे हवा देगा, सामने नहीं देगा। और आप गलती से इधर उल्टा बैटरी कनेक्ट कर देंगे चार्जिंग पिन में, तो अब चार्जिंग आईसी उड़ जा सकता है। गाइस हम लोग इधर थोड़ा ब्लेड यूज़ कर रहे हैं, आप थोड़ा देख के ब्लेड यूज़ करिएगा ताकि आपका हाथ में लग ना जाए। सबसे अच्छा ब्लेड ही मत यूज़ करिएगा। हाँ, आप कैंची नहीं तो कुछ जिससे आप कर सकते हैं। संभाल करिएगा, हाथ कट जाएगा नहीं तो। चलो ताड़ी उखड़ गया। ठीक है, मैं अभी इसको थोड़ा क्रैच कर लेता हूँ अच्छा से। गाइस हम लोग बैटरी को सोल्डिंग करने के बाद मिलते हैं। देखो गाइस अभी बैटरी का सोल्डिंग कर चुके हैं दोनों साइड। अभी मैं वायर काट देता हूँ। गाइस देख के दोनों तार टच नहीं होना चाहिए, नहीं तो शॉर्ट हो जाएगा। तो इसको हम लोग लगाएंगे इधर। इससे पहले मैं इधर स्विच कनेक्शन कर लेता हूँ। स्विच कनेक्शन होगा इधर से आउट में। आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, पर आउट में लगाना सब ये होता है, आउट में लगाया जाता है। ये मैं इसको लगा देता हूँ। ये मोटर में लग जाएगा।
फिर ये है बैटरी का माइनस। गाइस आप थोड़ा देख के कनेक्शन करिएगा, कोई तार ना टच हो जाए। ये बैटरी का माइनस है, जो इधर बी माइनस लिखा है उधर बैटरी का माइनस लगेगा, जिधर बी प्लस लिखा है उधर बैटरी का प्लस लगेगा। हो गया। ये दो को टच होने से कुछ नहीं होगा, पर ये और वो टच हो जाएगा तो बहुत कुछ हो जाएगा, तो देख के करिएगा गाइस। आप टच करा कर भी कर सकते हैं। हाँ, आप ये दोनों को टच करा कर भी कर सकते हैं, पर ये और वो टच नहीं होना चाहिए। गाइस जैसे हम लोग कर रहे हैं वैसे ही आपको करना है। गाइस कोई बैकग्राउंड में नॉइस आ रहा होगा तो उसको थोड़ा इग्नोर करिएगा। तो अभी मोटर का कनेक्शन कर लेते हैं, फिर हो जाएगा हम लोग का सब रेडी। उसका हम लोग को सिर्फ ये चिपकाना है इधर पे। हम लोग उतना अच्छा बॉडी नहीं बना रहे, आपका मन से कुछ भी बॉडी बना लीजिएगा। ये वाला प्लस है, ये वाला माइनस है। गाइस आप पहले आपको कुछ मतलब आपको मोटर का प्लस माइनस समझ नहीं आएगा तो आप इधर में आपका बैटरी का तार को भी जोड़ कर देख सकते हैं। आगे हवा दे रहे कि पीछे हवा दे रहे हैं। अब इसको इधर जोड़ना है। गाइस आप कोई भी मोटर यूज़ कर सकते हैं, पर आप ट्रिमर मोटर यूज़ करेंगे तो कम वोल्टेज में ज़्यादा हवा देगा। आरपीएम, हाँ, ज़्यादा आरपीएम आएगा। ज़्यादा आरपीएम होता है इसके अंदर, ट्रिमर मोटर के अंदर, इसलिए तो ये ट्रिमर में लगाया जाता है। अब इसको अच्छा से लगा दियाएंगे, उसके बाद चला कर आपको टेस्टिंग कराएंगे। उसके बाद गाइस आप लास्ट तक बने रहिएगा, तब हमको चला के भी दिखा सकते हैं आप। गाइस आप इससे पहले कोई वीडियो मिस किए होंगे तो आप जाके ज़रूर से देख लीजिएगा। बहुत इंटरेस्टिंग वाला वीडियो हम लोग बनाते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके रखिएगा और बेल आइकन को ऑल पे करके रखिएगा, ताकि आपको कोई भी वीडियो सबसे पहले मिले। अब इधर में हम लोग को और एक तार जोड़ना है। मेरे पास रजिस्टर नहीं तो मैं इधर एक लाइट भी लगा देता एलईडी। अगर आपको एलईडी के साथ बनाना है तो मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं एलईडी का भी कनेक्शन बता दूंगा आपको, लगा के भी दिखा दूंगा अपग्रेड करके। हो गया। अब इधर से इसको काट देते हैं। अभी आपको अच्छा सोल्डिंग करना पड़ेगा, नहीं तो तार खुल जाएगा बार बार। अभी माइनस से माइनस करते हैं। गाइस अभी हम लोग दूसरा स्विच लगाए क्योंकि वो वाला स्विच खराब था, तो हम लोग इधर इसके नीचे कुछ वेट देंगे ताकि ये हिले ना। ये मैं ब्लू गन ऑन करके रख दिया। गाइस सोल्डिंग आयरन बंद कर देता हूँ मैं अभी। तो मैंने अभी पूरा कनेक्शन कर चुका है। अभी मैं इसका प्रोपेलर थोड़ा अच्छे से लगा देता हूँ। गाइस इसमें हम लोग दूसरा चार्जिंग पिन यूज़ किए हैं क्योंकि ये पुराना वाला ख़राब है। ये खुद पुराना वाला ख़राब है, इसीलिए हम लोग इसको खोल के फेंक दे रहे हैं।
इसमें हम लोग बूस्टर मॉड्यूल भी यूज़ किए, पर ये हम लोग साइड का थोड़ा ख़राब है क्योंकि मैं इसको यूज़ करके बहुत पुराना है, इसलिए यूज़ हो गया, ख़राब हो गया। इसलिए इसका चार्जिंग मॉड्यूल वाला सही है, इसलिए मैं चार्जिंग मॉड्यूल वाला लगा दिया। अभी मैं इसका ये वाला लगा देता हूँ। पर आपके पास TP456 मॉड्यूल होगा तो आप वही लगाएगा, क्योंकि इसमें टाइप C नहीं है, टाइप A है, पर मेरे पास सब इस टाइप का है, इसलिए पूरा मैं कर दिया। पर उसका कनेक्शन भी बहुत पूरा सेम है। हाँ। तो मैंने अभी पूरा बना लिया है। अभी मैं इसको इसका जो वो था ना, उखड़ गया था, तो उसको मैं चिपकने दिया हूँ। गिर जा रहा है गाइस। तो मैं अभी पूरा ये कर लिया। अभी मैं इसका थोड़ा स्टैंड बना देता हूँ। आप ऐसे बना सकते हैं। ये जब अगर वाइब्रेट करेगा, ये गिर जा रहा है, तो इसको मैं थोड़ा साइड कर देता हूँ। आप ऐसे करके स्टैंड बना सकते हैं। ये पूरा वाइब्रेशन को शो कर लेगा और ये गिरने भी नहीं देगा। इसी रबड़ का जैसा हो जाएगा, मेरा रबड़ कोन का जैसा, कोन नहीं बोलेंगे, रबड़ स्टैंड का जैसा। मैं ऐसे करके लगाता हूँ, बहुत अच्छा से काम करता है, पूरा वाइब्रेशन को रोक लेता है। और अगर वाइब्रेट करेगा तो उतना भी नहीं, मतलब ज़मीन तक वाइब्रेट नहीं पहुँचेगा। आप भी एक बार ट्राई करके देखिएगा, आपको भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप ऐसे करके थोड़ा इसको अच्छा से डिज़ाइन दे दीजिएगा। मैं अभी इसको ऐसे करके लगाऊँ, इसके बाद इसको कैंची से या कुछ से ऐसा गोल कर दूंगा। अभी मैं इसको सूखने देता हूँ। ऑलमोस्ट पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो अभी मेरा पूरा हो गया है। अभी मैं इसका नीचे एक बेस लगा देता हूँ। गाइस, बैकग्राउंड में कोई आवाज़ आ रहा है तो उसको इग्नोर करिएगा, क्योंकि इधर बारिश हो रहा है, इधर बहुत तेज देख सकते हैं। इधर 3 गो हो चुका है और एक इधर 4 गो। ये अब मेरा स्टैंड। अभी मैं इसको इसका नीचे लगा देता हूँ ग्लू गन से। गाइस, आपको पूरा टेस्टिंग करके दिखाएंगे कितना अच्छा चल रहा है। हाँ, ये आप स्कूल में भी लेकर जा सकते हैं, या साइंस एग्जीबिशन में भी लेकर जा सकते हैं। आपको पूरा नंबर मिलेगा, आप जीत भी सकते हैं इससे। अभी मैं पूरा चिपका दिया इसको। अभी मैं इसको इधर से काट दूंगा अच्छा से। आप इसको कैंची से काट सकते हैं, हम लोग छुरी यूज़ कर रहे हैं। आप थोड़ा ध्यान से देख के काटिएगा, आपका हाथ में ना लग जाए। गाइस, आपको तो पता है कितना मेहनत लगता है ऐसा प्रोजेक्ट बनाने में। आप थोड़ा लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि हम लोग को और मोटिवेट मिले और हम लोग और ज़्यादा अच्छा सा वीडियो बना सके। इसके बाद हम लोग का बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट आने वाला है। उसका आप ये बारिश के मतलब मानसून के टाइम यूज़ कर सकते हैं, वो बहुत काम में आएगा आपको। गांव एरिया में तो बहुत ज़्यादा ही काम में आएगा। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ ये कैसे चिपकेगा। इसका जो प्लेन वाला साइज है उसको मैं इधर थोड़ा ग्लू दे दूँगा। फिर ग्लू देने के बाद इसको एक जगह चिपका दूँगा। 4 साइड में 4 गो, 4 साइड में 4 को चिपका दूँगा। ऐसे सेम करके आप भी चिपका सकते हैं। गाइस, मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ, मैं भी एक बिगिनर ही हूँ। मैं कैसे बनाता हूँ वो मैं सिर्फ शेयर करता हूँ। मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं पूरा सीख गया हूँ, मुझे उतना भी नहीं आता। मुझे जितना आता है मैं उतना आपको दिखाता हूँ, ताकि जिसको आता ही नहीं है वो थोड़ा सीख भी पाए और वो कोई प्रोजेक्ट बनाने का कंपटीशन है तो उधर पार्टिसिपेट करके जीत सके। तो पूरा ये हो चुका है। इसको मैं बाद में कलर कर दूंगा। इधर और एक चिपका देता हूँ। हो चुका है हम लोग का पूरा प्रोजेक्ट रेडी, आप देख सकते हैं। मैं आपको थोड़ा अच्छा से दिखा देता हूँ। ये हम लोग का फैन थोड़ा डिस्टर्ब कर रहा है, इसको मैं अच्छे से लगा देता हूँ। तो अभी मैं पूरा अच्छे से कर चुका हूँ, आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। एक मैं पेपर लेता हूँ, पेपर ले लिया मैं। अभी इसको चालू करके दिखाता हूँ। गाइस, आप हवा का प्रेशर देख ही सकते हैं। आप आवाज़ सुनकर पहचान लें कितना जोर हवा आ रहा है। तो मैं आपको अच्छा टेस्टिंग करा के दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं।
तो मैंने अब एक इधर स्टैंड लगा दिया है, क्योंकि इतना स्पेसर से उड़ रहा है कि उड़ ही जा रहा है, इसलिए मैं मतलब हवा दे रहा है कि उड़ ही जा रहा है, इसलिए मैं इधर स्टैंड लगा दिया। मैं इधर एक ये लगा देता हूँ ताकि ये प्रेशर आज जो इसमें सब लोड पड़े ये घिसरेगा तो आस्ते मतलब हिलेगा, पर ये मान रहा है पर आस्ते हिलेगा। अच्छा से लगा दिया। अभी मैं इधर आपको टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। इधर मेरा पेपर अभी मैं दिखाता हूँ। तो मैंने अभी पूरा कर लिया, मैं आपको चला कर दिखाता हूँ। इतना अच्छा से चल रहा है, आप देख सकते हैं, हवा का प्रेशर देख सकते हैं। देखिए गाइस पूरा पेपर हिल, आप आवाज़ सुनकर पता चल जाए कितना अच्छा हवा है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ। और मैं आपको चार्ज करके दिखाना भूल गया हूँ, मैं चार्ज करके दिखा देता आपको। इधर रेड करके एलईडी चल रहा है, आपको दिख रहा होगा। रुकिए गाइस मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, ये देखिए रेड करके एलईडी चल रहा है। जब फुल हो जाएगा तब ग्रीन चल जाएगा, तो अब हम लोग को पता चल जाएगा कि ये अभी फुल हो चुका है। तो मैं आज के लिए इतना ही, मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।